गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. आई एम एक्सट्रीमली हैप्पी टू शेयर विद यू दैट मोर देन थाउजेंड्स ऑफ आवर सब्सक्राइबर गॉट सक्सेस इन रिसेंटली अनाउंस्ड एसबीआई जूनियर एसोसिएट रिजल्ट. नाउ आवर फोकस इज ऑन एसबीआई पीओ. दिस इज अ प्रेस्टिजियस एग्जाम. So if we plan our study in systematic fashion and follow my advice, as thousands of our people are following it, you can succeed in this examination. So the first task will be to attempt one mock test of SBI PO from the link that is available in description and comment column. I have suggested you a very good mock test. This mock test has helped thousands of people to identify their weakness and march ahead with success in various banking, insurance and other exams. So you should also subscribe to this mock test. The annual plan is very, very reasonable, 599 rupees. That is costing you 50 rupees a month. And you have access to all banking examination, insurance examination, SSC, railways, intelligence bureau, pre and main examination. So very, very cost effective. So take this mock test, attempt the mock test, identify your weak areas. This identification of weak areas is the most crucial aspect of your preparation. Note down these topics in your copy. Weak areas means the questions, those are wrong. The questions which you could not attempt. That means you are weak in these areas. And this is called identification of weakness. So note down these topics in your copy or diary and now make your timetable and focus on these topics from basic textbooks. Basic textbooks means school level books on these topics. Say you are weak in profit and loss, read profit and loss topic. You are weak in mixtures, read mixture topic. Say you are weak in some areas of English, read basic grammar book and see how that area can be improved. Similarly, you can be weak in some topic in reasoning. Understand how those reasoning questions are solved from a very, very elementary book on reasoning. So this is the way how you can march ahead. Very few days are left, but still you can brought in lot of improvement. From recently concluded result of SBI Junior Associate, you must have seen many people have missed by 1 mark, quarter mark, half mark, 2 marks. So every additional marks in competitive examination makes a lot of difference in success and failure. So our endeavor should be to identify our weakness, improve every mark. Now, as there will be very little time between the pre and main examination, we have to spend time for main preparation also along with this. So spend 1 hour daily on current affairs. For current affairs, I have identified a very good source for you. Simply subscribe the plan of this mock test, this current affairs. You will be receiving daily, weekly and monthly PDFs. And read from monthly PDF. July 20 onwards, current affair must be prepared. In SBI Junior Associate also, this current affair series helped lot of candidates. Many questions from there. So take advantage of this. Then give gap of half an hour. And watch at least 10 videos from banking, economic and financial awareness. Link of these videos is available in description box. These are free of cost. You must watch these videos on daily basis. This is going to help you in general awareness paper, in descriptive paper, as well as interviews and group discussion. So God bless you all. Ab yahi baatein hum Hindi mein karenge. एसबीआई पीओ का एग्जाम हमारे सिर पे है और मुझे खुशी आपके साथ शेयर करते हुए कि 1000 से अधिक ऐसे सब्सक्राइबर हैं हमारे जिनका एसबीआई जूनियर एसोसिएट में फाइनल सिलेक्शन हो गया. बहुत ही खुशी का विषय है इस चैनल के लिए. राइट एडवाइस और राइट टाइम
एक बूंद साबित हो रही है कैंडिडेट्स के लिए, और जो लोग मेरे बताए रास्ते पे चल रहे हैं वो सफलता की सीढ़ियां चढ़ते जा रहे हैं। अब SBI PO के लिए आपको क्या करना है, आज एक मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना है। बहुत ही बेहतरीन मॉक टेस्ट मैंने आपको सजेस्ट किया है, हजारों लोगों को इससे फायदा हुआ है, आपको भी फायदा होगा। यदि आपने अभी तक ये मॉक टेस्ट सब्सक्राइब नहीं किए, आज इसको जरूर सब्सक्राइब करें। एनुअल प्लान ले 599 का, 50 रुपये महीने से भी कम कॉस्ट पड़ती है, 2 रुपये एक दिन से कम। आपको सारे प्री मेन इंश्योरेंस के, बैंकिंग के, SSC, रेलवे, इंटेलिजेंस ब्यूरो सब इसके अंदर मिलेंगे, इस प्लान के अंदर। 1 साल इसकी वैलिडिटी है, अभी आप लेंगे दिसंबर 2021 तक चलेगा आपका ये प्लान। मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर लीजिए। मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने के बाद देखिए कौन कौन से टॉपिक आपके गलत हो गए या आप अटेम्प्ट नहीं कर पाए। ये टॉपिक कहलाते हैं आपके वीक एरिया, इनको अपनी कॉपी पे लिखिए। अब ये आपका सिलेबस बन गया आपको पढ़ाई करने का। टाइम टेबल बना लीजिए, 1 घंटा इंग्लिश को दे दीजिए, आधे घंटे का रेस्ट, 1 घंटा क्वांट को, आधे घंटे का रेस्ट, 1 घंटा रीजनिंग को, आधे घंटे का रेस्ट। अब इन टॉपिक्स को स्कूल लेवल की किताबों से आप पढ़िए। मान लीजिए आपका प्रॉफिट एंड लॉस गलत हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस का चैप्टर पढ़िए। मिक्सचर गलत हो गया, मिक्सचर का चैप्टर पढ़िए। इंग्लिश में किसी तरह के क्वेश्चन आप नहीं कर पा रहे हैं, वो टॉपिक आप पढ़िए ग्रामर बुक से। किसी प्रकार की रीजनिंग नहीं कर पा रहे हैं, वो समझिए रीजनिंग कैसे की जाती है। बेसिक टेक्स्ट बुक उसकी उठाइए और समझिए कंसेप्ट को। जितना आप कंसेप्चुअली क्लियर होते चले जाएंगे, आपका एग्जाम पास करने का चांसेस बढ़ता चला जाएगा। तैयारी का मतलब ही है अपनी कमजोरियों को ढूंढना और उन कमजोरियों को दूर करना। अभी आपने देखा होगा SBI जूनियर एसोसिएट के रिजल्ट में, कमेंट कॉलम में, किसी का क्वार्टर नंबर से रह गया, किसी का हाफ नंबर से, किसी का 1 नंबर से, किसी का 2 नंबर से। दैट मीन्स हर नंबर महत्वपूर्ण है कंपटीशन में। तो यदि हम अपनी कमजोरियां ढूंढ के उस नंबर को ले पाते हैं, उसको स्ट्रांग कन्वर्ट कर पाते हैं एरिया को, तो हम पास हो जाते हैं। और अगर वो कमजोरी हमारे अंदर कंटिन्यू रहती है तो हम पास नहीं हो पाते। तो पास और फेल में अंतर यही है कि हमें अपनी कमजोरियां ढूंढ के उनको दूर करना है। और जैसे जैसे हमारी कमजोरियां दूर होती जाएंगी, हम कामयाब होते जाएंगे। अब क्योंकि प्री और मेन के अंदर गैप बहुत कम है, तो हमें 1 घंटा रोज करंट अफेयर पे जरूर लगाना चाहिए। करंट अफेयर का बहुत ही अच्छा सोर्स मैंने आपको बताया, इसको सब्सक्राइब कर लें। और जुलाई 2020 से आपको करंट अफेयर कवर करनी है। SBI जूनियर एसोसिएट में भी इस सोर्स ने बहुत लोगों की मदद की थी, बहुत अच्छे कवरेज इसमें से आई थी, इसको जरूर ले लें। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया। 1 घंटा रोज पढ़िए करंट अफेयर, फिर आधे घंटे का गैप दे दीजिए, और अब 1 घंटा रोज आप लगाइए बैंकिंग फाइनेंशियल इकोनॉमिक अवेयरनेस वीडियोस देखने। 194 वीडियोस का प्लेलिस्ट मैंने आपको दे दिया है, 10 वीडियो रोज की देखिए। ये वीडियोस आपको जनरल अवेयरनेस के पेपर में हेल्प करेंगी, डिस्क्रिप्टिव पेपर में हेल्प करेंगी, इंटरव्यू में हेल्प करेंगी और ग्रुप डिस्कशन में हेल्प करेंगी। तो ये आदत अभी से डालनी है क्योंकि टाइम बहुत कम है फाइनल सिलेक्शन तक SBI PO में। गॉड ब्लेस यू ऑल।